कर लिया है कर। हाँ देखा था चारों से पैक है ना। उनका सही से आवा था ना। एकदम पूरा क्लियर है। सिर पूरा पैक है। अब यहाँ से सिर को काटा जाएगा। फिर अपने तमाम ये होती है इज्जत। अगर ये इज्जत टूटी है ना हमारी समझ लो कि बर्बादी के रास्ते पे जा रहे हैं। देखे डैमेज में आना बस। मैं तो सुरक्षित भेजा है, सब खराब नहीं हुआ। तो यार इसको सही से लो। था व्यक्ति ये बरंडा के लेना है। क्लिक करवा खुदा है ना। अगा अब मेन चीज क्या है? उनका एक्चुअली में दिक्कत होला मेन पिछुआ ठीक? तो लाभ सही होती है।